हेलो फ्रेंड, मैं आपका दोस्त मोहम्मद हनीफ़ और आप देख रहे हैं मोहम्मद हनीफ़ शानी। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड, आज की जो वीडियो का टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग है। टॉपिक दरअसल ये है कि आप कैसे घर बैठे ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं बगैर किसी इन्वेस्टमेंट के। जहाँ चाहे आप वैसे बैठ के इस्तेमाल कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन को और उससे आप अर्निंग कर सकते हैं और कुछ ही देर में आप तकरीबन $10 अर्न कर सकते हैं। तो चलो वीडियो की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी का आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हर नई वीडियो मैं आपके लिए बनाता हूँ आपको बआसानी हासिल हो सके। फ्रेंड, वीडियो की तरफ चलते हैं। इससे पहले फ्रेंड, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपने वीडियो स्किप नहीं करनी। अगर आप वीडियो स्किप करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपने कैसे रेफ़र करना और कैसे आपने इसमें मनी अर्न करनी है। तो ठीक है, चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। आपको एक ऐप की ज़रूरत होगी जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, ठीक है ना। ओपन कर लेते हैं ऐप को, ठीक है ना। अर्न मनी ऑनलाइन ये ऐप का नाम है, आप ये सर्च भी कर सकते हैं। तो ये देखें, मेरे 2 क्रेडिट हो गए हैं। मैंने अभी 2 वीडियोस वॉच की हैं और मुझे 2 क्रेडिट मिले हैं, ठीक है ना। $2 क्रेडिट मिले हैं, मैंने पहले ही वीडियो वॉच की है। तो चलिए दोबारा वीडियो वॉच कर लेते हैं, ठीक है ना। वीडियो पे क्लिक करेंगे तो ऐड आ जाता है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है ना। तो आप ये देख सकते हैं कि ऐड स्टार्ट हो रहा है, ठीक है ना। ये IQ ऑप्शन की ऐड है, ठीक है ना। इसमें भी अगर आप चाहें तो वीडियो मनी अर्न कर सकते हैं। मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा और आप डिटेल से फिर देख लेना। इसमें काफ़ी मनी आप अर्न कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपको मनी अर्न करनी है तो आप इसमें डिपॉजिट कराना पड़ेगा तकरीबन $10 का। उसके बाद आप इसमें मनी अर्न कर सकते हैं। चलिए बैक पर चलते हैं दूसरी वीडियो में। तो ये देखें, थैंक्स फॉर वाचिंग द वीडियोस, ठीक है ना। तो ये क्रेडिट 1 मुझे मिल गया, ठीक है ना। ये इसके बाद दोबारा फिर वीडियो आ गई, इसका भी मुझे 1 क्रेडिट मिल जाएगा। ये भी एक अर्निंग ऐप का ऐड दिखा रहे हैं, ठीक है ना। इसमें आप काफ़ी अर्निंग कर सकते हैं। आपने इसे कैंसिल कर देना है, ठीक है ना। ये देखो, इसका मुझे 1 क्रेडिट मिल चुका है। तो हॉट ऑफर आप देख लेते हैं, ठीक है ना। इसमें हमें क्या मिलता है। तो ये देखें फ्रेंड, इसमें ये काफ़ी सारे जो है दे हुए, मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है ना।
फ्रेंड ये टास्क है, आपने उसे मुकम्मल करना है और आपको 400 क्रेडिट मिलेंगे, ठीक है ना। तो इसके बाद इस पर क्लिक करते हैं रेफ़र टू फ्रेंड, ठीक है ना। अगर आप फ्रेंड को इनवाइट करेंगे, मैं आपके सामने कर देता हूँ, किसी भी फ्रेंड को आप इनवाइट करेंगे तो उसके आपको क्रेडिट मिलेंगे, ठीक है ना। तो मैं एक फ्रेंड को कर देता हूँ इनवाइट, ठीक है ना, 2 को सेंड कर देता हूँ, ठीक है। सेंड करने के बाद दोबारा फिर हम उसी पे आ जाते हैं, ठीक है ना। 250 रेफ़र आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो अब हम आ जाते हैं पे आउट की तरफ। हम टास्क देख लेते हैं, टास्क कौन सी है, ठीक है, ये वही टास्क है। मोर टास्क देख लेते हैं। पॉइंट हिस्ट्री है, वॉच वीडियोस, ये वही है, ठीक है ना। अब हम पे आउट की तरफ आ जाते हैं। आपने कैसे पे आउट लेनी है, तकरीबन बैलेंस तकरीबन 4 क्रेडिट, ठीक है ना। पे आउट ऑप्शन, मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड 2500 पॉइंट्स, 1 पेपाल, $5, ठीक है ना। वो कह रहे हैं कि तकरीबन आप 2500 पॉइंट अर्न का यानी कि विड्रॉ ले सकते हैं, ठीक है ना। और एक पेपाल जो होता है 2500 पॉइंट्स इज़ $5 का 2500 पॉइंट जो $5 के इक्वल होते हैं। और $5 तकरीबन पाकिस्तानी पे जो बनते हैं वो हैं तकरीबन 900 या 800 रुपीज़ बनते हैं, ठीक है ना। तो आप पेपाल के थ्रू ले सकते हैं, ठीक है ना, पेटीएम के थ्रू ले सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलना। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।